हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। ये जो डिक्टेशन है 30 वर्ड पर मिनट का हिंदी डिक्टेशन है, साथ में टाइपिंग डिक्टेशन है। इससे आप आपकी टाइपिंग में और स्टेनो में दोनों में ही स्पीड बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखेंगे और अच्छा लगे तो लाइक करेंगे एवं सब्सक्राइब करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ, और शुरू करने से पहले मैं 3 तक गिनती करूँगा। 1 2 3। लोकतंत्र, जिसे संस्कृत में प्रजातंत्रम कहा जाता है, जिसका शाब्दिक अर्थ है लोगों का शासन। प्रजातंत्र एक ऐसी शासन व्यवस्था और लोकतांत्रिक राज्य दोनों के लिए प्रयुक्त होता है। यद्यपि लोकतंत्र शब्द का प्रयोग राजनीतिक संदर्भ में किया जाता है, किंतु लोकतंत्र का सिद्धांत दूसरे समूहों और संगठनों के लिए भी संगत है। मूलतः लोकतंत्र भिन्न भिन्न सिद्धांतों का मिश्रण बनाती है। लोकतंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है जिसके अंतर्गत जनता अपनी स्वेच्छा के निर्वाचन में आए हुए किसी भी दल को मत देकर अपना प्रतिनिधि चुन सकती है तथा उसकी सत्ता बना सकती है। लोकतंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक और तंत्र। लोक का अर्थ है जनता तथा तंत्र का अर्थ है शासन। लोकतंत्र की परिभाषा बहुत से महान व्यक्तियों ने अलग अलग शब्दों में दी है। उनमें से महान राजनीतिज्ञ है अब्राहम लिंकन। क्या नाम है? अब्राहम लिंकन, जो अमेरिका के 16वें राष्ट्रपति थे। उनके अनुसार लोकतंत्र की परिभाषा इस प्रकार है: लोकतंत्र जनता
जनता के द्वारा तथा जनता के लिए शासन है। लोकतंत्र में ऐसी व्यवस्था रहती है कि जनता अपनी मर्जी से सरकार चुन सकती है। लोकतंत्र एक प्रकार की शासन व्यवस्था है जिसमें सभी व्यक्ति को समान अधिकार होता है। एक अच्छा लोकतंत्र वह है जिसमें राजनीतिक और सामाजिक न्याय के साथ साथ आर्थिक अर्थक न्याय की व्यवस्था भी होती है। देश में यह शासन प्रणाली लोगों को सामाजिक, राजनीतिक तथा धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान करती है। धन्यवाद दोस्तों।